तो हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमारे पास है ग्रोइंग यूनिकॉर्न एनिमल। ये एक टैबलेट है जो कि गर्म पानी में डालने से एक यूनिकॉर्न भी बन जाएगा। तो देखिए ये है गर्म पानी। तो हम इसे धीरे धीरे, तो हम पहले रेड वाली टैबलेट को, हमें ग्रीन मिल गया तो ग्रीन, तो हम इसे डालेंगे। तो हमें इसे कुछ ही देर के लिए रखना होगा। देखो स्टार्ट कर रहा है, एक्चुअली मैं खोलने में था। अरे देखो तो गाइस देखो ये ओपन होना स्टार्ट कर रहा है एंड वो सब तो ये देखो, ये कुछ मैंने थोड़ा छोड़ दिया था। एंड ये क्या बन रहा है, ये क्या बन रहा है, कौन सा है? ये देखिए ओके। तो गाइस हमें कौन सा मिला है? आई थिंक ये वाला, ये वाला। मिला है हमें। देखो गाइस पैकेट की तरफ देखो, हमें शायद ये वाला मिल रहा है, ये वाला। हाँ यही वाला मिला, यही वाला मिला। तो ये देखिए गाइस, मुझे एक यूनिकॉर्न मिला है और मुझे ये वाला यूनिकॉर्न मिला है। देखो ये वाला, फोर्थ वाला।